क्या आपने कभी सोचा है कि फायर अलार्म की आवाज़ इतनी इरिटेटिंग और लाउड क्यों होती है? यह सिर्फ तेज़ आवाज़ के लिए नहीं, बल्कि यह आवाज़ साइंस के मुताबिक ऐसे डिज़ाइन की गई है कि आप इसे नज़रअंदाज ना कर सकें। ये वही फ्रीक्वेंसी है, तकरीबन 3000 से 4000 हर्ट्ज़, जो हमारे कानों को सबसे ज़्यादा नागवार लगती है। ये वही हद है जहाँ बच्चे रोते हैं और इंसान का दिमाग फितरी तौर पर ऐसी आवाज़ को फ़ौरन नोटिस करता है। इसकी बीप की रफ्तार भी ख़ास तौर पर डिस्टर्ब करने वाली होती है, ताकि नींद, बातचीत और या सोच को फ़ौरन तोड़ दें। तो अगली बार जब फायर अलार्म की आवाज़ आपको चिढ़ाए, याद रखें वो आवाज़ आपकी जान बचाने के लिए इतनी परेशान कुन बनाई गई है।